Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem Khan from Shri Shivaji Law College, Parbhani, Maharashtra. I welcome all the viewers to the lecture series of Criminal Procedure Code 1973. In this video, we will discuss about the compoundable and non-compoundable offences. So there are a certain offences in the Indian Penal Code or any other criminal law which are compoundable, in which the compromise between the parties is possible. But rest of the offences are non-compoundable one, in which no compromise can be possible. So let us start our lecture. First of all, we will discuss the compoundable offences means what. So, compoundable offences are those offences where the complainant enter into a compromise and agrees to drop charges against the accused. So, if the offence is there in which the complainant, the party who lodge a complaint, agrees to drop the charges which is levelled against the accused person. So, compoundable offences mein जिस पार्टी ने कंप्लेंट लॉज किया, जिस पार्टी ने एफआईआर लॉज किया, वही पार्टी अक्यूज्ड के अगेंस्ट के चार्जेस को कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार होती है, वही अपनी केस वापस लेने के लिए तैयार रहता है. सो दैट इज कॉल्ड एज अ कंपाउंडेबल ऑफेंसेस. सेक्शन 320 ऑफ द सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड speaks about compounding of offences. Compoundable offences are less serious criminal offences. So, section 320 of Criminal Procedure Code speaks about a compoundable and non-compoundable offences. The list of compoundable and non-compoundable offences has been given under section 320 of CRPC. So, compoundable offences are less serious criminal offences. So, जिसमें punishment कम है, जो ज़्यादा सीरियस ऑफेंस नहीं है, उसी ऑफेंस में कंप्रोमाइज पॉसिबल है, वही ऑफेंसेस कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के लिस्ट में आएंगे. सो सेक्शन 320 जो सीआरपीसी का सेक्शन है, इस सेक्शन में क्लियरली बताया हुआ है कि कौन से ऑफेंस कंपाउंडेबल है और कौन से ऑफेंस कंपाउंडेबल नहीं है. फॉर सम ऑफेंस कोर्ट परमिशन इज नॉट रिक्वायर्ड बिफोर कंपाउंडिंग. फॉर एग्जाम्पल ऑफ adultery, causing hurt, defamation and criminal trespass. So, some offences are there in which there is no need to obtain the permission from the court before compromise. Compromise karne ke pehle court ki permission lene ki zarurat nahi hoti hai kuch offences mein. Uska example hai adultery. So, adultery, the offence of adultery is given under section 497 of Indian Penal Code. उसमें court की permission जरूरी नहीं है compromise करने के लिए. दो parties out of court भी compromise कर सकते हैं. सिर्फ compromise petition court में file करनी होगी और court को ये बताना पड़ेगा कि हम दो parties के बीच में compromise हो चुका है. Causing hurt, section 323, punishment for causing simple hurt. This offence is also a compoundable offence. दो parties के बीच में अगर हाथापाई होती है, section 323 के charges लगाए जाते हैं accused पे, तो complainant और accused मिल के out of court भी matter को compromise कर सकते हैं. वैसा ही defamation का offence है section 500 में Indian Penal Code के. defamation के offence में भी दोनों party out of court matter को सुलझा सकते हैं, कंप्रोमाइज हो सकता है. क्रिमिनल ट्रेसपास भी कंपाउंडेबल ऑफेंस है. एंड इन ऑल दिस ऑफेंसेस द कंप्रोमाइज इज पॉसिबल इवन विदाउट द कंसेंट, विदाउट द प्रायर परमिशन ऑफ द कोर्ट. सर्टेन ऑफेंसेस आर देयर इन विच द कोर्ट परमिशन इज रिक्वायर्ड बिफोर कंपाउंडिंग. फॉर एग्जाम्पल थेफ्ट, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, वॉलंटरली कॉजिंग ग्रीवियस हर्ट, असॉल्ट ऑन अ वुमन. कुछ ऑफेंसेस ऐसे भी है कि जो आउट ऑफ कोर्ट कंप्रोमाइज नहीं हो सकते हैं, उस ऑफेंस को कंप्रोमाइज करने के लिए, कंपाउंड करने के लिए
कोर्ट की परमिशन की जरूरत होती है एंड अंटिल एंड अनलेस द कोर्ट गिव्स अ परमिशन द ऑफेंस कैनॉट बी कंपाउंडेड एंड कंप्रोमाइज्ड. तो ये ऑफेंसेस हैं, ऑफेंस ऑफ थेफ्ट जो सेक्शन 379 ऑफ आईपीसी में है. तो चोरी करने वाले को कंप्लेनेंट या एफआईआर जिसने लॉन्च किया वो बाहर ही उसके साथ आउट ऑफ कोर्ट उसके साथ मैटर कंप्रोमाइज नहीं कर सकता है. उसको पहले कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी. अगर कोर्ट परमिशन देता है तभी वो मैटर को कंप्रोमाइज कर सकता है, ऑफेंस को कंप्रोमाइज कर सकता है. ऐसा ही क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, वॉलंटरीली कॉजिंग ग्रीवियस हर्ट है एंड असॉल्ट ऑन अ वूमन है. तो ये मैटर, ये ऑफेंसेस कोर्ट के परमिशन के बगैर कंपाउंड नहीं हो सकते, कंप्रोमाइज नहीं हो सकता है. दो दीज ऑफेंसेस आर कंपाउंडेबल वन, ये ऑफेंसेस कंपाउंडेबल है लेकिन इसके लिए कोर्ट की परमिशन जरूरी है. नेक्स्ट वन इज एप्लीकेशन फॉर कंपाउंडिंग द ऑफेंस शैल बी मेड बिफोर द सेम कोर्ट बिफोर विच द ट्रायल इज प्रोसीडिंग. वंस एन ऑफेंस हैज बीन कंपाउंडेड इट शैल बी द इफेक्ट ऑफ एक्विटल. The application for compounding of offences shall be made before the court in which the matter is going on. Compounding की, compromise की application उसी court में file करनी होगी जिस court में उस case की proceeding चल रही है. और जब भी matter compound हो गया, compromised हो गया, it shall be the effect of acquittal. उसका effect acquittal होगा. Matter compromise होने के बाद the court will pass the order of acquittal against the accused person. So these are the examples of compoundable offence. Now let us proceed towards the non-compoundable offence. So there are some offences which cannot be compounded, they can only be quashed. So there are certain offences which cannot be compounded at all, they can only be quashed. So ऐसे भी कुछ offences है Indian Penal Code में या दूसरे criminal laws में जो कंपाउंडेबल नहीं है, इन विच द कंप्रोमाइज इज नॉट पॉसिबल एट ऑल. उसमें कंप्रोमाइज पॉसिबल नहीं है, वो सिर्फ कॉश हो सकते हैं और कॉशिंग का पावर हाई कोर्ट को है कि वो क्रिमिनल चार्जेस को कॉश कर सकता है, बट दे कैनॉट बी कंप्रोमाइज्ड. द रीजन फॉर दिस इज बिकॉज द नेचर ऑफ ऑफेंस इज सो ग्रेव एंड अक्यूज कैनॉट बी अलाउड टू फ्री. सो द रीजन ऑफ नॉन कंपाउंडेबल नेचर ऑफ ऑफेंस इज दैट the nature of offence is so grave, so serious, an accused cannot be allowed to free. Compromise नहीं होने की वजह यही है कि offence serious है, grave offence है और उसको compromise करके हम accused को खुला नहीं छोड़ सकते. इसलिए serious offences में compromise possible नहीं होता है. Under a non-compoundable offence, a private party as well as the society both are affected. So definitely if the offense is serious one, the sufferer are not only the victim but the entire society is the sufferer and affected. That's why such offenses cannot be compounded. So non-compoundable offenses aise hai jo serious hai, aur serious offenses mein sirf victim ki family hi affected nahi hai balki puri society affected hai. Isliye isme compromise कि कोई परमिशन नहीं है, ऐसे ऑफेंसेस कंप्रोमाइज नहीं हो सकते, कंपाउंडेबल नहीं है. इन नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस नो कंप्रोमाइज इज अलाउड, इवन द कोर्ट डज नॉट हैव द अथॉरिटी एंड पावर टू कंपाउंड सच ऑफेंस. कंपाउंडेबल ऑफेंस में किसी भी सिचुएशन में कंप्रोमाइज अलाउ नहीं किया जा सकता, पॉसिबल नहीं है. इवन द कोर्ट डज नॉट हैव द अथॉरिटी एंड पावर टू कंपाउंड सच ऑफेंस. कोर्ट को भी ये पावर नहीं है कि वो ऑफेंस को कंप्रोमाइज करे, ऑफेंस को कंपाउंड करने की परमिशन दे, बिकॉज दैट दोज ऑफेंसेस आर बाय वर्च्यू बाय डिफॉल्ट दे आर नॉन कंपाउंडेबल वन. सो फुल ट्रायल इज हेल्ड विच एंड्स विद द एक्विटल और कन्विक्शन ऑफ द ऑफेंडर बेस्ड ऑन द एविडेंस गिवन. सो इन नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस द फुल ट्रायल इज टू बी डन बाय द कोर्ट एंड आफ्टर full trial the court may pass the order of acquittal or conviction which is based on the evidence given before the court of law. So in the conclusion we must say that in a compoundable offense the compromise is possible, but in the non compoundable offense there will be no provision of compromise.
कंप्रोमाइज पॉसिबल नहीं है नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस में. सो हियर वी कंक्लूड द टॉपिक ऑफ कंपाउंडेबल ऑफेंस एंड नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस. इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल एंड ऑल्सो पुश ऑन द नोटिफिकेशन बटन. सो अगर आप ऐसा करोगे, नोटिफिकेशन बटन पे क्लिक करोगे, तो नेक्स्ट वीडियो जब भी हम अपलोड करेंगे उसका मैसेज आपको आ जाएगा और आप उसे मिस नहीं करेंगे. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक आवर वीडियो.